as we come for ACCA, it is for UK. Actually, ये मतलब नाम इसलिए दिया गया because these are the countries which are conducting this courses. That's why the name has been given by this. Like CA, so we know that India conducted. Okay. अब यहाँ पे through the globalization, now each and every courses जो अगर हम लोग decide करेंगे आज कि मतलब कि how we are going to pursue after 12th standard और इसको हम लोग utilize कैसे करें. Now see, apart from the academic, आजकल competitive exams because as you can see, CUET and CET. So these are the exams एक 12th के candidate को देना पड़ता है. Okay, after the 12th standard so that he can or she can pursue for the good colleges. So CUET and CET. Now if you check for this one, IPMAT. Now IPMAT is for Rotterdam and Indore. Okay, so let us discuss about what is IPMAT. So आज का जो हमारा focus रहेगा वो purely रहेगा आपका IPMAT और plan के लिए हम लोग discussion करेंगे because जो upcoming courses आ रहे हैं, हाँ, apart from CA, CS, CMA, now these are the regular courses which opted by the commerce student as usual. But if someone wants to go into the management, today we are discussing about the management. Okay, last में आपके पास सवाल होगा, sir scope का क्या? कि scope दोनों में एक जैसा है? Yes, scope you will be finding equally. Now scope का definition कोई actual में दिया नहीं है, ठीक है? कि मतलब कि you cannot say कि every chartered accountant is earning the same amount of the money. Okay, every CS is earning the same amount of money. और अगर कोई MBBS है, तो every MBBS is going to earn the same amount of money. तो ऐसा कोई declaration है नहीं कि अगर आप बन गए, तो आप उतनी earning करने वाले हैं, ठीक है? So now most of जो crowd यहाँ पर है, they are from 12th background, ठीक है? So 12th standard के लिए हम लोग एक focus करेंगे कि मतलब कि यहाँ पे career prospect कैसे हैं. Normally what is the intention to keep? जैसे राजेश बाकर सर ने क्यों रखा ये? Because Rajesh Bhakre sir is in teaching field since 1990, so he knows all this field more than. So उनके पास क्या होता था कि graduation के students आने के बाद पूछते थे कि sir tell me something about कि हम graduation की बात क्या करें. But अभी आज के दौर में ऐसा हो गया कि graduation तक जाने जाने तक आपका एक late माहौल वहाँ पे हो जाता है. मतलब you are almost late over there. ठीक है, अगर आप सोच रहे हो कि ग्रेजुएशन हो जाए उसके बाद में कुछ प्लानिंग करें, उसके बाद में हम एमबीए करेंगे या कुछ करेंगे, सो लेट मी स्पीक, यू आर ऑलरेडी लेट ओवर. सो व्हाट इनिशिएट राजेश बाकरे सर हैज डन कि हम एक काम करेंगे, 12 से ही वी आर गोइंग टू प्रोवाइड द रोड मैप. हम 12 से एक उनको रोड मैप दे देंगे कि 12 से उसका एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए. बिकॉज देखो अभी कैसे होगा कि 10th होगा तो उसके बाद में आपका एक माहौल रहेगा साइंस लिया जाए कि कॉमर्स लिया जाए, ठीक है? लेकिन अभी तो कॉमर्स में एंट्री मार चुके हुए, तो ऑब्वियसली वी आर गोइंग टू डू द कोर्सेज व्हिच इज रिलेवेंट विद द कॉमर्स. सो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट व्हाट इज द रोड मैप. नाउ व्हाट इज IPMAT? IPMAT ओके, सो IPMAT इज कंडक्टेड बाय IIMS Indore and IIMS Rotterdam. But this is the condition of 2023. Okay, so आज जैसे मतलब कि यहाँ पे जितने भी लोग जमा हैं, so my suggestion will be कि मतलब कि मैं जितना आपको knowledge दे पाऊँ, I'll be trying my level best कि मैं आपको बता पाऊँगा. Okay, so you can make your career decision beforehand. So now IPMAT. अब क्या होता है कि जैसे IIMS Indore और Rotterdam के लिए plan किया हुआ है कि when the candidate comes after the graduation, तो management में आने के लिए बहुत late हो जाता था. So what they want to shape up the student after 12th standard. After 12th standard, तो ये कैसे किया जाए? तो इन्होंने क्या किया कि एक IPMAT करके इन्होंने एक exam निकाला होगा. Okay. So now what is the eligibility required? The eligibility is 12th standard. Science, commerce, ये students ये exams दे सकते हैं. Even the science students can give the exam. But problem यहाँ पे ये है कि दिस आर द टॉप IIMS इन द इंडिया, एंड द मोस्ट प्रॉब्लम थिंग ओवर हियर इज वी हैव 160 प्लस 140 इन ऑल टोटल 300 सीट्स. तो नाउ यू कैन फील द कॉम्पिटिशन. अब यहाँ पे टोटल एप्लीकेंट्स आर 8 लैक्स. टोटल एप्लीकेंट्स आर 8 लैक्स ऑल ओवर द इंडिया. 8 लाख लोग अप्लाई करेंगे और 8 लाख लोग में से सिलेक्शंस होगा ओनली 300. सो ऑब्वियसली अगर आप परसेंटेज यहां पे कैलकुलेट करते हो, इट कम्स टू 0.00% समथिंग करेंगे. मतलब चार्टर्ड अकाउंटेंट से भी बहुत डेंजर परसेंटेज यहां पे आ गया.
बिकॉज दे हैव ओनली 166, ओके ये एक्सटेंशन नहीं होगा. अच्छा अब इसमें रिजर्वेशन निकलेगा, कोटा निकलेगा, इसका आई डोंट हैव एनी परफेक्ट आइडिया ओवर दैट, बट ओवरऑल एक सीट जो अपने पास है वो है 160 और 140 इंदौर में और रोहतक में. अच्छा तो सर इसका यूज क्या है, 12th स्टैंडर्ड के बाद समथिंग अराउंड टेंटेटिवली इन द मंथ ऑफ मे द एग्जाम्स विल बी देयर, ओके इसी के अराउंड आपका सीवीडी एग्जाम्स भी होगा. मतलब अभी जो आप मई में एग्जाम का प्रिपेयर कर रहे हो आईपी मैट का और ये सीईटी का सीवीटी का, वो तो क्वेश्चंस आर गोइंग टू बी द सिमिलर, ओके सो नॉट एट ऑल एनी डिफरेंस ओवर देयर. ठीक है अभी हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे जब आप मई में सीवीटी के लिए प्रिपेयर करोगे यू कैन ऑल्सो गिव आईपी मैट. अगर आईपी मैट में आपका सिलेक्शन हो जाता है विच इज वेरी वेरी कॉम्प्लिकेटेड, ओके लेकिन क्या होता है एक बार ट्राई करने में क्या होता है, बिकॉज सी एज अ स्टूडेंट यू हैव अ वेरी गोल्डन अपॉर्चुनिटी कि अभी आप ट्राई करते रह सकते हो. ठीक है क्योंकि मैंने अपने लाइफ में करियर में ऐसा देखा कि स्टूडेंट 3-4 साल के बाद फिर वो थोड़ा सा उसको रियलाइजेशन होता है कि अरे ये हमको करना चाहिए था, ये हमको करना चाहिए था. सो दैट शुड नॉट हैपन जो भी यहाँ पे मुझे सुन रहे हैं. ठीक है सो आई डोंट वॉन्ट कि मतलब कि किसी का भी करियर कुछ प्रॉब्लमेटिक हो जाए. सो वॉट एटलीस्ट यू कैन गिव अ ट्राई. ठीक है अब ट्राई देने में आपको ये भी सोचना है कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, दैट इज अनदर थिंग, बट यू गेट एन आइडिया, यू गेट एन परफेक्ट आइडिया कि मतलब कि ये एग्जाम्स होते कैसे हैं. अच्छा सर इन केस इफ दे ड्यूरिंग ग्रेजुएशन प्रिपेयर करो, ओके एंड यू कैन गिव द कैट बिकॉज अब कैट आपके लिए डिफिकल्ट नहीं होगा, ऑलरेडी यू हैव गिवन आईपी मैट. सो आईपी मैट आप लोग एक ट्राई देंगे. ठीक है दैट इज फॉर गेटिंग इन टू दी आई एम सिंधो. ओके नाउ कमिंग बैक टू दी व्हाट इज द क्राइटेरिया, द क्राइटेरिया इज 12th स्टैंडर्ड एलिजिबिलिटी है 55% और इक्विवेलेंट परसेंटेज चाहिए आपको 12th स्टैंडर्ड में, दैट इज पर्टेनिंग फॉर कॉमर्स एंड साइंस कैडेट के लिए. ओके नाउ एग्जाम्स कब होंगे, ड्यूरेशन एज आई टोल्ड यू नियर अबाउट. ठीक है ओके फॉर्म्स कब निकलेंगे, फॉर्म्स निकलेंगे टेंटेटिवली इन द मंथ ऑफ फरवरी, फरवरी में फॉर्म्स निकलेंगे, ये फॉर्म्स हमको फिलअप करना है फॉर आईपी मैट. ओके कि अगर किसी का अरिथमेटिक काफी स्ट्रांग है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट डेरिवेटिव्स ये सब चीज, अरिथमेटिक स्ट्रांग है तो आई थिंक सो वो आराम से क्रैक कर सकते हैं, रीजनिंग होगा और इंग्लिश होगा. तो सब्जेक्ट्स विल बी मैथ्स रीजनिंग एंड इंग्लिश, दैट्स व्हाई व्हाट वी हैव प्लान्ड कि अगर कैसे कैसे अभी ये टाइम मिलेगा हमें जैसे दिसंबर में या नवंबर में विल बी स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द आईपी मैट. आईपी मैट का प्रिपरेशन चालू कर देंगे, एटलीस्ट एक आपको आइडिया मिल जाएगा कि हाउ द थिंग्स मूव इन आईपी मैट. ओके सो इवन अगर आपको सिलेक्शन नहीं भी अगर हो रहा है तो आप एक उसके एक्सपीरियंस में उसको आप डाल सकते हो, दैट यू हैव द एक्सपीरियंस ऑफ गिविंग एन आईपी मैट. सीट्स का मैंने आपको बता दिया, दिस आर द सीट्स अवेलेबल. ठीक है नाउ हाउ दिस कोर्स वर्क, दिस कोर्स इज फॉर 5 years, इसको हम कहते हैं इंटीग्रेटेड 5 years. लाइक वी कैलकुलेट आपका ग्रेजुएशन 3 साल का होगा, उसके बाद में पीजी कोर्स, पीजी इज द पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स जो आप एमबीए वगैरह करते हो या एमएमएस करते हो मुंबई से, दैट विल कंसिस्ट ऑफ 2 years. तो ये पूरा कंपोज करता है 5 years का. अब ये 5 years का क्या होगा, यहाँ पे ब्रेक डाउन ना करते हुए, क्योंकि ग्रेजुएशन करोगे फिर 1 साल प्रिपरेशन करोगे एंट्रेंस एग्जाम का फिर पोस्ट ग्रेजुएट करोगे 2 साल का, तो इट इज कंसिडरिंग 5 years बट इट टेक्स 6-7 years. नाउ व्हाट अ स्टूडेंट कैन डू, 12th में एक प्लान बना लेगा कि मुझे आईपी मैट देना है. ठीक है एंड अगर उसका सिलेक्शन हो जाता है, बिकॉज अभी कैसे सिर्फ 2 ही कॉलेजेस आए हुए हैं, इंदौर है, रोहतक है, अहमदाबाद आने वाले हैं, मुंबई आने वाले हैं, इन लोग अभी धीरे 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 चालू कर रहे हैं ऑब्वियसली. ठीक है अब यहाँ पे नियर अबाउट अब पूरा खर्चा कितना हो जाएगा, सो नियर अबाउट 12-15 lakhs. अब अगर लगभग आप उसके बाद में भी करोगे तो भी आपका खर्चा इतना ही होता है, मोर ओवर द एक्सपेंडिचर विल बी दिस मच. अच्छा व्हाट विल बी द पैकेज, ओके द पैकेज अब 5 साल के बाद इन्फ्लेशन के हिसाब से क्या होगा वो होगा. ठीक है बट इतना श्योरिटी है कि अगर आपका इसमें हो जाता है तो 1 year में यू कैन गेट अ ब्रेक इवन पॉइंट. ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब है कि जितना आपने अपने एजुकेशन में डाला हुआ है उतना तो मिल जाएगा आपको, जैसे अपना आईएम्स में होता है या तो फिर आपका ये एनएमआईएस में होता है. So that whatever the money you are spending over here, you are going to recover through the package. Second thing, जो आपके आपका headache नहीं होता है, वो है placements का. ठीक है, placements. The placements will be campus.
ठीक है, ये ऑन कैंपस होगा, दो चीज होते हैं हमारे पास, ऑन कैंपस एंड ऑफ कैंपस होता है। तो आप जाके सीधा ऑन कैंपस आपको इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे, इंटरव्यू कंडक्ट करने के बाद ऑब्वियसली बिकॉज़ यू आर इन द टॉप 160 एंड टॉप 140 तो ऑब्वियसली सिलेक्शंस आपका हो जाता है एंड यहां पे यू विल बी गेटिंग अ पैकेज ओवर हियर। सो एलिजिबिलिटी मैंने आपको बता दिया कि व्हाट आर द एलिजिबिलिटीज ओवर हियर रिगार्डिंग द आईपी। ओके, now coming to this part like CA and CS, okay, this takes a lots of time over there because अभी कैसे हो गया कि CA मतलब near about 6 years 8 years वैसे ले रहता है। और अगर as far as मुंबई की अगर बात करें तो जैसे 90% candidates जो है वो drop out कर देते हैं intermediate में आते आते drop out कर देते हैं। why don't want कि मतलब कि anyone कोई अगर CA का plan कर रहा है तो ऐसे आ जाएगी foundation हो गया फिर intermediate आ गया फिर intermediate में 3-4 बार fail हो गए। सी ऐसा जरूरी नहीं होता कि सर मेरा फ्रेंड एक एक अटेम्प्ट में क्लियर होते गया, ऑब्वियसली हो सकता है बट यू शुड नो योर एबिलिटी वेरी वेल। ठीक है, मेरे से मत पूछो, आपके पास देखो डू यू हैव द एबिलिटी टू डू दैट, क्योंकि लाइक इन सीए इफ वी टॉक तो 1 ईयर आपका जाएगा सीए फाउंडेशन का, फिर उसके बाद होगा इंटरमीडिएट होगा, फिर आपका 2 साल का आर्टिकलशिप है और देन यू विल बी सीए फाइनल। अच्छा, बोलने के लिए यहाँ पे बोला गया कि मतलब कि अभी जो सिलेबस चेंज हो गया तो अभी आप सीए बहुत जल्दी बन जाओगे, ठीक है, ऐसा कुछ फैक्ट यहाँ पे नहीं है। ठीक है, इट इज गोइंग टू टेक द सेम टाइम, क्योंकि ऐसा उन्होंने बोला है कि मतलब कि इंस्टेड ऑफ 3 इयर्स का आर्टिकलशिप आपको सिर्फ 2 ईयर का आर्टिकलशिप करना है। ठीक है, बट अगर समवट अगर आप उसके इंटरनल स्ट्रक्चर देखोगे तो बात वही होता है, 3 साल का हो जाता है। ओके, सो बिफोर डूइंग सीए नो योर एबिलिटी वेरी वेल। ठीक है, सीएस नॉर्मली पर्सनली स्पीकिंग मैं रिकमेंड नहीं करूंगा सीएस के लिए, ओके, क्योंकि सीएस एग्जीक्यूटिव में क्या हो गया कि अभी हमने देखा तो 5% रिजल्ट आ गया, दैट इज 5% रिजल्ट। तो मैंने सीएस के बच्चों को पूछा मतलब सीएस होने के बाद क्या होता है, आपको मून पे भेजते हैं क्या? ठीक है, तो बोला नहीं सर ऐसा तो नहीं है। तो मैं बोला 5% रिजल्ट मतलब क्या हो गया, अब सीएस क्या हो गया? सीएस तो एक लॉ संभालेगा, अब लॉ कोई भगवान तो आके बोला नहीं है कि मतलब कि ऐसा ही होने वाला है, ये तो ऑब्वियसली ह्यूमन बीइंग है, मतलब मैन मेड है, मैन ने बनाया हुआ कि ये लॉ है, वही लॉ सीएस को पढ़ना है और वही लॉ जाके कंपनी पे डाल देना। बट द रिजल्ट यू कैन सी ओवर हियर 5%। ओके, नाउ वी कम टू द ग्लोबल, नाउ दिस आर द ग्लोबल, व्हाट इज द मेन डिसएडवांटेज ऑफ ग्लोबल कोर्सेज, इज खर्चा बहुत होता है। ठीक, इफ यू टेक द एग्जांपल ऑफ सीएफ, जैसे अगर मैंने प्लान किया था तो मैंने ये सोचा था एक ही बार एग्जाम दूंगा, हुआ तो हुआ नहीं तो फिर ड्रॉप कर देंगे, सिंपल सा चीज। मतलब देखो मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि मेरा एटीट्यूड फॉलो करो, ठीक है, मतलब मैंने ऐसा बताया। अब नाउ कमिंग टू दी सीएफए, नाउ सीएफए का $1,400 का रजिस्ट्रेशन। अब आप जब ड्यूरिंग ग्रेजुएशन में जाओगे तब आप सीएफए के एग्जाम्स दे सकते हो। ओके, अब उस टाइम पे डॉलर क्या होगा वी डोंट नो एनीथिंग, तो मतलब कि $1 इज इक्वल टू हाउ मच रुपी पता नहीं अपने को, क्योंकि 3 साल के बाद आप सीएफए में एंट्री मार जाओगे। तो $14,000, अब कोई बच्चा बोलते हैं नहीं सर मैंने तो सुना है $1,200 है, यस $900 है, ये अर्ली बर्ड वाला है, लेकिन जब आप $1,200 का देखोगे तो $200 यू हैव टू पे ऑल देयर टैक्सेस, यूएस के सब टैक्सेस आपको भरने पड़ेंगे एंड इट विल कम टू 1,400। ठीक है, टैक्सेस आपको यहाँ पे शो नहीं करेंगे, जब आपका एक्चुअल में क्रेडिट कार्ड से अमाउंट डेबिट हो जाएगा तब आपको पता चलेगा कि हाँ मेरे अकाउंट से तो $1,400 के हिसाब से पैसा चला गया। नियर अबाउट अगर अभी का कैलकुलेशन करें तो 1,25,000 रुपया चला जाता है इन टर्म्स ऑफ इंडियन करेंसी। लेकिन अब ये ग्लोबल एग्जाम्स का ड्रॉबैक क्या है कि जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत ही हेवी एक्सपेंडिचर लगता है। अच्छा, सपोज कि सीएफए लेवल 1 में अगर आप फेल हो गए हो, अगेन यू नीड टू पे $1,25,000, अगेन फेल हो गए हो, अगेन $1,25,000। सर ऐसा मैं 10 बार हुआ तो बेटा 12.5 लाख रुपया चला जाएगा प्लस कोचिंग का अलग से। अच्छा, अब सीएफए लेवल 1 में हो गया, फिर सीएफए लेवल 2 में होगा तो वहाँ पे 3-4 बार फिर पिटाई होगी चल में आ गया, तो उधर 1.5 लाख रुपये और चला गया। तो अगर ऐसा आप देखोगे, ठीक है, तो नॉर्मल कैंडिडेट जो अभी तक खर्चा करता है वो है 15 लाख रुपीज का, लेकिन हाथ में आता कुछ भी नहीं है। ओके, सो थिंक अबाउट दी एक्सपेंडिचर, यहाँ पे हमारा दोनों चीज होगा, जो आप एक्सपेंडिचर कर रहे हो क्या आप वो रिकवर कर पाओगे, ऑब्वियसली बिकॉज द सेमिनार इज गिवन बाय अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो पहला खर्चे की बात करेगा और खर्चा रिकवर करने की बात करेगा, सीधा खर्चे की बात नहीं करेगी, हम खर्चा करते हैं लेकिन रिकवरी कब हो जाए। सो इफ यू हैव द एबिलिटी टू रिकवर, हाँ अभी अगर आप बोलोगे लेकिन सर इससे तो अपने को ग्लोबल एक्सपोजर मिलेगा, ओके लेट मी मेक यू वन थिंग वेरी वेरी क्लियर,
आप अगर ये भी कर लेते हो, एमबीए भी कर लेते हो फ्रॉम आईएम्स या तो गुड कॉलेज, देन आल्सो यू आर गेटिंग अ ग्लोबल एक्सपोजर, देन आल्सो यू आर गेटिंग अ ग्लोबल एक्सपोजर। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, जब मैं ये कोर्सेज को डिक्लाइन कर देता हूँ कि एक्सपेंडिचर काफी है मत करो, तो होते सर वी आर गेटिंग अ ग्लोबल एक्सपोजर। ऑब्वियसली मुझे समझ नहीं आता कि बच्चा ग्लोबल एक्सपोजर बोलता ही क्यों है, क्योंकि जब आप इकोनॉमिक्स में खुद ही पढ़ते हो ग्लोबलाइजेशन, जब ऑलरेडी ग्लोबलाइजेशन हो चुका है तो व्हाट एवर द कोर्स यू आर डूइंग, ऑब्वियसली देखो 5 साल तक अगर ये इंदौर और ओटेक अगर आपको प्रिपेयर करा रहे, तो ऑब्वियसली दे विल बी प्रिपेयरिंग यू फॉर द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, नॉट ओनली फॉर द अलावा भाई तुम इंडिया में बिजनेस करोगे कुछ उस हिसाब से हम तुमको प्रिपेयर कर रहे हैं, नेवर। ठीक है, हो सकता है इनके अभी जो इंडस्ट्रियल विजिट होते हैं दैट इज ऑल्सो ओवरसीज में विजिट होते हैं यहाँ पे, तो आपको वहाँ पे क्यों लेके जा रहे हैं, ऑब्वियसली बिकॉज यू आर गेटिंग अ ग्लोबल एक्सपोजर कि हाँ भाई हम क्या कर सकते हैं। सेकेंड थिंग, डूइंग द एमबीए अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है, डूइंग एन एमबीए इज लाइक डू 3-4 ईयर्स का जॉब, ठीक है, उसके बाद में आप अपना खुद का कुछ स्टार्टअप कर सकते हो। सेकेंड थिंग, यहाँ पे आप टाइम वेस्ट कर दोगे, ओके, यहाँ पे टाइम वेस्ट हो जाएगा, बिकॉज एज यू कैन सी जैसे जैसे आगे चीजें बढ़ रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग आर कैप्चरिंग ऑल द मार्केट्स। हाँ, इट विल हैपन कि बच्चा 5 साल तक सीए में बहुत मेहनत किया, लेकिन बाद में पता चला कि यार ब्लॉकचेन ने पूरा कवर ही कर लिया हुआ है, ठीक है, अब आपको अलग से जाके ब्लॉकचेन सीखना पड़ेगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीखना पड़ेगा, मशीन लर्निंग सीखना पड़ेगा, बिकॉज ये हर एक जॉब का मैंडेटरी सिचुएशन हो जाएगा, मतलब एवरी जॉब इज गोइंग टू एक्सपेक्ट दैट यू आर टेक्नोलॉजिकल सावी, ओके, दे डोंट वांट चार्टर्ड अकाउंटेंट। अकाउंटेंट में क्या हो गया कि सॉफ्टवेयर बहुत सारे बन चुके हुए, कल अगर चैट जीपीटी का दिमाग कुछ खराब हो गया तो उसने क्या किया कि वो अपना इनकम टैक्स वाले के लिए कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर बना दिया, अब तो सीए की जरूरत ही नहीं है, यू आस्क एंड 0.06 सेकंड में सब चीज आ जाएगी कि हाँ आप यहाँ यहाँ पे ले लो ये डिडक्शन, बिकॉज वंस यू आर डूइंग अ चार्टर्ड अकाउंटेंट यू आर नॉट डूइंग एनी रॉकेट साइंस, सिंपल सा चीज है, उसको आईटी फाइलिंग बता देते हो, उसको डिडक्शन क्या, अब डिडक्शन भी कॉमन होता है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम भरा क्या, हाँ भरा है, मेडिक्लेम भरा, हाँ भरा हुआ है, अच्छा और कुछ खर्चा किया हुआ है वो बता दो, उसका डिडक्शन मिल जाएगा। So doing a CA is not कि मतलब you are going to do any rocket science, यानी global exposure if you are talking about, तो global exposure आपको यहाँ पे भी मिलेगा, ठीक है। So IPMAT का मैंने आपको बता दिया कि examination will be in the month of May, क्या होगा सर अगर इस May में हमको attempt नहीं करना है, हाँ you can go for another year, but basically ये होगा कि इसका जो frequency of exam है it is conducted only once in a year, okay, let me make you sure। आगे एमबीए के कोई भी आप एग्जाम्स दोगे, ऑल आर कंडक्टेड ओनली वंस इन अ ईयर, द फ्रीक्वेंसी इज ओनली वन टाइम। सीए का जैसे दो दो बार होता है, जून में होता है, फिर दिसंबर में होता है, मई में होता है, नवंबर में होता है, वैसे यहाँ पे नहीं होता है, एमबीए इज कंडक्टेड ओनली वंस इन अ ईयर। जैसे अपने बच्चे कैट में 94% मिला बट ही इज नॉट गेटिंग अ कॉल फ्रॉम एनी कॉलेज, सो ही हैज टू गो अगेन अनदर नवंबर में, दूसरे नवंबर में जाके उसको फिर से वहाँ पे एग्जाम्स देना पड़ेगा, तो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे मैटर करता है। अगर May 24 में इफ यू नॉट क्वालिफाइड IPMAT देन यू हैव टू गो फॉर May 25 ओनली, ओके, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि बच्चे पूछेंगे कि सर बीच में कौन सा एग्जाम्स होगा, अभी फिर इसके बाद में इसके बीच में कोई भी एग्जाम्स नहीं होगा आपका, ठीक है, अपना कर दो, तो बीच में कोई भी एग्जाम्स नहीं होगा, फ्रीक्वेंसी इज ओनली वंस, गेटिंग, ठीक है। सो दिस वी हैव discuss about the IPMAT को related लेके कोई questions है, कोई questions? मेरा एक question है, हाँ सर, तो ये IPMAT जो है exam, इसका equivalent exam भी कुछ colleges conduct कर रहे हैं और उसका response बहुत अच्छा है, for example Symbiosis also having their own integrated, they उन्होंने भी चालू किया, Symbiosis also doing BBA और BBA में अलग अलग fields है, उसके बारे में अगर आप कुछ बता सकते हो। देखिए सर कैसा है, मेरी बारे में सर, व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग फॉर IPMAT और CUET, ठीक है, ऑटोमेटिकली यू आर प्रिपेयरिंग फॉर सिम्बायोसिस के एग्जाम्स आल्सो, और एमपैट भी कर सकते हो, यस यस एमपैट भी कर सकते हैं, तो इसके साथ वो सब पूरे एग्जाम, बिकॉज सब एग्जाम्स का 12th के बाद कंटेंट जो होता है वो सेम ही होता है, ओके, तो वंस यू आर प्रिपेयर्ड यू कैन गिव IPMAT, यू कैन गिव NMAT, यू कैन गिव CET, यू कैन गिव CUET, वही बेसिस पे आप पूरा एग्जाम दे सकते हो, सिम्बायोसिस का भी एग्जाम उसी बेसिस पे, बताया
कि कोई भी अगर आप मैनेजमेंट के एग्जाम्स देते हो, ओके लेट मी मेक इट क्लियर कि कोर्सेज का जो कंटेंट होता है दैट आर गोइंग टू रिमेन द सेम। लाइक एमबीए का अगर हम बात करें तो इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर कैट तो ऑब्वियसली यू कैन गिव सीमैट, ओके यू कैन गिव सीईटी, महाराष्ट्र का सीईटी, ठीक है ये आप दे सकते हो। फिर और भी जो ऑटोनोमस एग्जाम्स होते हैं जो हमारे कॉलेजेस में होते हैं, जैसे सर ने बोला सिम्बायोसिस का रखते हैं, तो वैसे सब एग्जाम्स यू कैन गिव इट ओवर देयर। गेटिंग द कोर्स का कंटेंट इज गोइंग टू रिमेन द सेम। गेटिंग ठीक, हो सकता है कि थोड़ा बहुत 19-20 का फर्क होगा कि मतलब कहां पे कोई मैथ्स थोड़ा हाई लेवल पे होगा। ठीक, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इज प्लैट। दिस इज कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट विच इज कंडक्टेड NLU, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी, वन ऑफ द अपकमिंग और एकदम हॉट कोर्स है, ठीक है अब तक का क्लैप। बिकॉज वाई दिस हैज केम इनटू लाइमलाइट, आज जितने भी कॉर्पोरेट्स हैं, एज आई टोल्ड यू चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की ज्यादा जरूरत क्यों नहीं है, बिकॉज दे हैव एन नंबर्स ऑफ सॉफ्टवेयर्स। मोर देन डूइंग एन अकाउंटेंसी, कंपनी को आज चाहिए कॉम्प्लायंस। कॉम्प्लायंस का मतलब ये है कि जो रूल्स हैं, रेगुलेशन है, उससे आपको अवॉइड रहना है, वो आपको टाइम टू टाइम फॉलो करना है, वरना द कंपनी हैज टू पे द पेनल्टी। लाइक आपने ऐसे देखा होगा, वेर आर यू वर्किंग, सर आई एम वर्किंग इन LPO, LPO इज लीगल प्रोसेस आउटसोर्सिंग। अब जैसे TCS है, द कंपनी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, तो लॉ का जो है अब ये खुद नहीं करता होगा, ये किसी को आउटसोर्स कर दिया होगा, ये बॉडी को आउटसोर्स कर दिया होगा। तो क्लैट जो है, जब आप लॉ की डिग्री आ जाएगी आपके पास, ठीक है, सो क्लैट का स्टार्ट कैसे करना है, लेट मी मेक यू दैट क्लियर। पहले मैंने बता दिया कि कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट, हाँ, दोज हु आर इंटरेस्टेड इन लॉ, दोज हु वांट टू गो इनटू द लॉ फील्ड, और आज का सबसे हॉट और सबसे बेस्ट फील्ड है इफ यू वांट टू गो इनटू द लॉ। ओके, हाउ वी आर गोइंग टू प्रोसीड। अब जैसे TCS कंपनी है, सो TCS कंपनी इज गोइंग टू हायर यू टू कीप द कंप्लायंस ऑफ दिस कंपनी। So you'll be working in LPO, which is called as Legal Process Outsourcing. देखो आज मैं कोर्सेज बता रहा हूँ, करना या नहीं करना, that is your opinion, that is your goal, getting it. But क्या होगा कि अगर आपके नॉलेज में आ जाए, तो you'll be not like आजकल के कॉलेजेस में काफी इनिशिएट करते हैं आपको सेमिनार्स देने के लिए, तो when they will be providing you all these things inputs, तो you'll be not blank over there कि यार ये तो कभी सुना ही नहीं है, ठीक है? Obviously you'll be having some far knowledge about this. Okay. So how we are going to start with CLAT, that is the Common Law Admission Test. Okay. ऐसे मैंने आपको बता दिया कि LPO होता है Legal Process Outsourcing. Now duration of the course again 5 years. Whatever today we are discussing after 12 it will be for 5 years. Management का course, IPMAT, Symbiosis वगैरह 5 years. ठीक है? Obviously बात वही हो जाएगा। अगर मैंने कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट नहीं किया और मुझे 3 साल के बाद फिर एंट्री मारना है लॉ में, तो हाउ वी कैन डू दैट? क्योंकि अब कैसे होता है, आफ्टर 3 इयर्स यू रियलाइज दैट कि अभी करियर में मुझे लॉ में कुछ करना है, या तो ऐसे कुछ रिश्तेदार वगैरह होते हैं या आपके रिलेटिव्स होते हैं, जो रिलेटिव्स ऑलरेडी सक्सेस हो चुका है, तो आप पूछोगे कि यार सक्सेस कहाँ पे हुआ है, तो देखिए ये लीगल फील्ड में, तो आपको वहाँ से थोड़ा सा एक इंटरेस्ट जनरेट होता है कि मैं भी कुछ लॉ में करूँ ऐसे, ठीक है? But if after 3 years if you are giving, again you have to give CET. Now this CET, now see common entrance test ऐसे नाम सब रखा हुआ। अगर आपका महाराष्ट्र CET देना है, CET engineering के लिए होता है, CET MBBS के लिए होता है, लेकिन वो 12 science वाले के लिए होता है। ये CET we are talking about MBA के लिए होता है, फिर ये CET जो होता है law के लिए भी होता है। अब जैसे अगर मुंबई में आप दो colleges best ले लो, ठीक है, one is the GSE गवर्नमेंट लॉ कॉलेज एंड सिद्धार्थ लॉ कॉलेज, ठीक है, जो 150 साल पुराना है, GLC एंड सिद्धार्थ लॉ कॉलेजेस। व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ गेटिंग इन दिस कॉलेजेस? देखो ध्यान से सुनो, बेनिफिट ऑफ गेटिंग इन दिस कॉलेजेस इज कॉलेज सीधा कैंपस रिक्रूटमेंट करता है, मतलब पूरा कोर्स खत्म होने के बाद अपने को इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा, कैंपस में आएंगे रिक्रूट करके चले जाएंगे। अच्छा सर अगर मुझे रिजवी कॉलेज मिला तो गारंटी नहीं कि कौन सी कंपनी आएगी वहाँ पर, एंड यू हैव टू सफर ओवर दैट।
बिलिंग, ठीक है, रिज्यूम मिला, हाँ, और बाकी के जो कॉलेजेस मिलेंगे अकॉर्डिंग टू मी इट विल बी कॉम्प्रोमाइज, इट विल बी जस्ट अ कॉम्प्रोमाइज. इफ यू वांट टू गेट इनटू द बेस्ट कॉलेज लाइक जीएससी और सिद्धार्थ, आफ्टर थ्री इयर्स मतलब आफ्टर ग्रेजुएशन फिर आपको देना पड़ेगा वहाँ पे, देयर विल बी गेटिंग अ डिग्री ऑफ एलएलबी बैचलर इन लेजिस्लेटिव लॉ. एक्चुअली इसको उल्टा पढ़ते हैं, ठीक है, बैचलर इन लेजिस्लेटिव लॉ बोला जाता है एलएलबी. पहले अपन ऐसे पढ़ते हैं ना बीई कॉम, कितना अच्छा लगता है बैचलर ऑफ कॉमर्स, अच्छा लग रहा है, लेकिन इसको हम लोग उल्टा पढ़ते हैं, ठीक है, बैचलर ऑफ लेजिस्लेटिव लॉ. जैसे आप एबीए ऐसे पढ़ते हैं ना एमबीबीएस, बैचलर इन मेडिसिन एंड बैचलर इन सर्जरी, ठीक है, ऐसे आप उसको पढ़ लेते हो. सो यू आर गेटिंग एल एल बी डिग्री. नाउ यहाँ पे ड्यूरेशन 5 ईयर्स कंप्लीट करने के बाद फ्रॉम एल एल यू नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी यू आर गेटिंग अ लॉ डिग्री. ओके सर, तो स्कोप किधर है? स्कोप जैसे सिविल है, क्रिमिनल है, ठीक है, आजकल रियल स्टेट भी आ रहा है लॉ में काफ़ी सारे, ठीक है, क्योंकि प्रॉपर्टी के केसेस बहुत आ रहे हैं. लास्ट बट नॉट द लिस्ट इज कंपनी. तो अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है, अगर आप ये ड्रॉप कर दो ये ड्रॉप कर दो, ठीक है, बिकॉज यू आर बीइंग फ्रॉम कॉमर्स बैकग्राउंड, क्योंकि ये लॉ वाले बैकग्राउंड में जो जाता है, जो मतलब अपने आर्ट्स वाले रहते हैं, वो इसमें आप कर सकते हैं. यू कैन गो फॉर दी कंपनी. सबसे ज़्यादा आपको स्कोप यहाँ पे मिलेगा कॉर्पोरेट लॉयर, विल बी नोन एज अ कॉर्पोरेट लॉयर, ठीक है, आफ्टर 5 ईयर्स. तो आई वॉन्ट की जो भी स्टूडेंट यहाँ पे बैठा हुआ है थोड़ा सीरियसली अपने करियर के ऊपर फोकस करें, ठीक है, यहाँ पे मेरा कोई फायदा नहीं है, ठीक है, यही होगा कि यू टेक अर्ली डिसीजन, ताकि ये ना हो सी व्हाट एवर वी आर डूइंग हियर वी आर डूइंग फ्री ऑफ चार्ज ओनली, सो वी आर नॉट चार्जिंग एनीथिंग. लेकिन ये नहीं होगी सर आपको ये सब चीज पता था लेकिन यू हैव नॉट डिलीवर्ड टू अस, ये चीज नहीं होना चाहिए, ठीक है. सो हम लोग ने क्या किया, ये डिफरेंटली किया, क्योंकि जैसे क्लास में अगर बताओ यहाँ पे बताओ तो वो थोड़ा सा एटमोस्फेयर नहीं मिलता, बट यहाँ पे क्या एंटायरली वी आर डिस्कसिंग अबाउट दिस करियर. सो इन टुडेस टाइम अगर मैं बोलूँ कि सर आपके हिसाब से कहाँ पे ज्यादा हमको फोकस करना चाहिए, वन इज इन द, या तो अगर आप लॉ को फील्ड में जाना है तो यू कैन गो फॉर क्लैट, और एल्स दैन यू कैन गो फॉर आई पी मैट, दैट इज इक्वल टू गो इन टू दी मैनेजमेंट. अच्छा, डूइंग ऑल दिस कोर्सेज नॉर्मली केसों का मैं आपको बता देता हूँ वॉट इज द मुंबई का क्राइटेरिया, कि अगर 10,000 लोग ने सी ए फाउंडेशन दिया, 10,000 लोग मान लो कि मुंबई से 10,000 लोगों ने दिया हुआ है, तो हार्डली यहाँ से 126 लोग पास हो जाते हैं. आपको एक ग्रुप पास कर दिया,
ठीक है, नाउ यू बिकम हैप्पी, क्या ले हैप्पी से गुरु तो निकल गया क्या नहीं, हाँ, लेकिन आप जो जाल में फंसे हो कि आपको खुद को नहीं पता है, ठीक है, ओके, यहाँ पे आप एकदम खुश हो गए कि यहाँ दोनों ग्रुप का दिया था, एक ग्रुप तो निकल गया, अब आप भूल जाना, ठीक है, चार साल आपके लिए फुर्सत है, ये ग्रुप आपका क्लियर ही नहीं कराएंगे और आप इसको छोड़ भी नहीं सकते हो, क्योंकि यहाँ तक पहुँचने के लिए आपने बहुत मेहनत किया हुआ है, फाउंडेशन दिया हुआ है, इंटरमीडिएट में एक बार फेल किया था, संदीप महेश्वरी का वीडियो भी देखा हुआ है, सब काम किया हुआ है, तो इतना आसानी से छोड़ेंगे नहीं। अब इधर क्या होता है, चार साल पांच साल आपका हंसते हंसते चला जाता है, वेर यू आर गिविंग योर सेल्फ 8 to 10 अटेम्प्ट्स, 8 to 10 अटेम्प्ट्स, उसके बाद में अब आपका प्लानिंग होता है, नहीं यार कुछ एमबीए जैसा कर लेते हैं, कम से कम कुछ डिग्री तो आ जाए। नाउ व्हाट इज द ड्रॉबैक ओवर हियर, आपने अगर ग्रुप 2 भी नहीं क्लियर किया हुआ है, यू आर सेमी क्वालिफाइड, यू आर नॉट अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, यू आर सेमी क्वालिफाइड, सेमी क्वालिफाइड का मतलब क्या है, कोई डिग्री नहीं है आपके पास, इंटरव्यू में नहीं बोलेगा आई हैव क्वालिफाइड माय सीए इंटर, तो बोलेगा भाई आधा क्यों छोड़ा, जा पूरा करके आ, यानी सेमी क्वालिफाइड बोलोगे क्या, सेमी क्वालिफाइड इट्स लाइक अ गाली, ये फील्ड में गाली होता है, सेमी क्वालिफाइड है, कुछ गलती किया अरे अरे चलेगा चलेगा, ये सेमी क्वालिफाइड, ठीक है, तो मतलब दोस्तों कितना डिग्री फील हो, ये फील होता रहेगा कि मतलब कि अरे यार ये क्या बोल दिया मेरे को, सेमी क्वालिफाइड, तो आप क्या कर दोगे, अब आपके पास सिर्फ एक डिग्री है लगभग, या बीकॉम होगा या मैथ होगा या कुछ ना कुछ, तो ऐसा छोटा मोटा डिग्री आपके पास रहेगा। नाउ व्हाट यू आर गोइंग टू डू, अगेन यू आर गोइंग टू डू एमबीए, बट लुकिंग नाउ बिहाइंड कि हमने इसके पीछे वक्त कितना दिया, इट वॉज लिटरली 8 years, एट द एज ऑफ 20 यू हैव मेड एन एंट्री इनटू द सीए फाउंडेशन, एट द एज ऑफ 28 यू आर रियलाइजिंग कि अभी हाथ में कुछ तो डिग्री आ जाना चाहिए। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा और होगा कि 30 तक आपके पास एमबीए की डिग्री आएगी, वो भी से प्रॉब्लम होगा जॉब का, कि जॉब में उसको आप बोलोगे क्या, बिकॉज सी अब अगर होता कि ये पूरा चीज हमने नहीं किया होता और एट द एज ऑफ 23 अगर मैं एमबीए बन गया होता, ठीक है, आफ्टर 8 years द लाइफ हैज बीन समथिंग डिफरेंट, बिकॉज दिस इज अ बैड गेम प्लेड बाय द सीए, समझ में आ गया, आपको इतने अच्छे से आगे लेके जाएंगे, लॉलीपॉप देते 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 पर इधर ही आपको लटका देंगे, ठीक है, और जैसे मैंने आपको बोला कि यहाँ से फिर छोड़ना आपके लिए आसान नहीं हो जाता है। अब मुझे ये बताओ कि इधर जो बंदा रहेगा वो बोलेगा कि ठीक है मैं एक अटेम्प्ट दूंगा, हुआ तो हुआ नहीं तो नहीं हुआ, ऐसा होगा ही, ठीक है, ऑब्वियसली आपकी फैमिली रहेगी, ठीक है, मतलब जो भी पेरेंट्स रहेंगे आपके, बोलेंगे बेटा यहाँ तक तो मेहनत करके आया, एक ही ग्रुप तो बचा है, दे दे, आप बोलोगे हाँ यार दे देते, दे दिया, फिर से फेल हो गया, कितने मार्क के लिए, 3 मार्क के लिए, ये दो दो तीन तीन दो दो तीन तीन मार्क के लिए आपको बुलाएंगे, सर ऐसा क्यों करते हैं, ऑल इज द गेम ऑफ मैनिपुलेशन, ऑल इज द गेम ऑफ मैनिपुलेशन, वेरी बैड गेम प्लेड बाय द चार्टर्ड अकाउंटेंसी जब वो इवैल्यूएशन करते हैं। अच्छा तो सर मतलब लक का फैक्टर है, तो मैं बोलूँगा हाँ थोड़ा लक का भी फैक्टर है, मेहनत तो है ही, थोड़ा लक का भी फैक्टर है कि अगर तुम्हारा लक अच्छा रहा तो अगर एक गो भी निकल गए तो एक गो भी निकल गए, और अगर अटक गए तो कब निकलोगे ये आप खुद कभी नहीं बता सकते। तो मेरा ये रिक्वेस्ट है कि वंस यू हैव मेड अ माइंडसेट टू डू दिस, तो फिर आपके लिए और भी कोई चीज होना नहीं चाहिए, एंटायरली यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट ओनली ऑन, लिटरली आप फ्रेंड्स भी उसी से मिलोगे जो सीए कर रहा है, अगर ये फ्रेंड्स से मिल लिया तो सीए फिर छोड़ दोगे बीच में, बहुत सारे जो बच्चे यहाँ पे 50,000 भर देते हैं सीए फाउंडेशन के लिए ज्वाइन कर लेते हैं, बाद में बोलते हैं अरे सर अभी ये नहीं करने का है दूसरा करने का है, क्लासेस वगैरह क्या बोलते हैं फीस वन पेड वन वोट भी रिफंडेबल, हो गया काम खत्म हो गया, अब घर से 2 गाली पड़ती है उसको कि भाई पहले डिसाइड कर ले तेरे को करना क्या है, बिकॉज कैसे होता था अगर हमारे टाइम की बात करो बाकी सर के टाइम की बात करो तो उतना कोई अपॉर्चुनिटी स्कोप नहीं होता, बट नाउ डेज क्या हो गया ना इतने सारे कोर्सेज आ गए कि आप खुद ही कंफ्यूज हो जाते हो कि सर कौन सा करें, सर मेरा फ्रेंड बोला ये करने का, सर मेरा फ्रेंड बोला सी ए पे बहुत अच्छा है, मेरा फ्रेंड बोला सर सी पी ए बहुत अच्छा है ये कर लेगा तो तेरे को इतना पैकेज मिलेगा, बट यू अंडरस्टैंड वॉट इज योर एबिलिटी, गेटिंग इट, ठीक है, तो यूट्यूब पे बहुत सारे अलग अलग वीडियो रिगार्डिंग आप आपने जो बताया ना सर ये एसीसी के बताने वाला वीडियो रहेगा कि इसके बारे में वीडियो रहेगा वो उसकी बात करते रहेगा, यही करो ये
कोर्स है ये है, स्टूडेंट गेट कंफ्यूज सीन का। हाँ नहीं, आप एक एक वीडियो देखोगे। अब अगर मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अगर मैं एक घंटे के लिए इनको एनडीए के बारे में बता दूँ ना, तो सब एनडीए का फॉर्म भरेंगे। नहीं लिटरली बोल रहा हूँ, सब एनडीए का फॉर्म भरेंगे। अब अगर मैं इनको एफकैट बता दूँ ना, हालांकि वो दे नहीं सकते, ओके, एयरफोर्स कॉमन एडमिशन टेस्ट है, ठीक है। अब इसके भी एप्लीकेंट्स आते हैं 4 लाख और सिलेक्शन होता है 16 लोगों का। ऑब्वियसली 40-50 करोड़ का प्लेन है, पहले कह रहे कि आपने थोड़ी उड़ाने दे देंगे, समझ में आ गया, ठीक है। रफाले उफाले किसी के हाथ में थोड़ी दे रही, हाँ भाई आ जा तू उड़ा ले, ओके। सो सिलेक्शन देखो यहाँ पर ही है, एनडीए करना है, हाँ एक माइंड सेट रहेगा कि हाँ करना है मतलब करना ही है, फिर आप दे सकते हो एनडीए, एनडीए दे सकते हो। एनए तो आपके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा क्योंकि साइंस बैकग्राउंड के लिए होता है, नेवल एकेडमी। तो सी क्या होता है ना, कोई भी चीज आप एक माइंड सेट कर लो, यू वॉन्ट टू डू दैट। हाँ अभी स्कोप की बात, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था सेमिनार में, स्कोप सब जगह पे एक जैसे ही है, ओके। मतलब मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से सब जगह पे स्कोप है, स्कोप किधर नहीं मैं ये बताऊ। अच्छा मैं ये बताता हूँ, जैसे मान लो कि मेरा यहाँ पे कोई बच्चा है, ठीक है, वो बोलता है सर मेरे को चोरी करना बहुत अच्छा लगता है, चोरी में स्कोप हो गया ऑब्वियसली। अच्छा हैकर है, बोलता है आई लाइक टू स्टोल एवरीथिंग, मेरे को सब चीज चुराना अच्छा लगता है, हैकिंग में करियर बना लिया उसने, है ना, आपके अकाउंट से उड़ा लिया 3-4 लाख रुपया, बना की नहीं करियर उसका। अब एथिकल हैकर क्या बोलेगा, हाँ मैंने तो एक कोर्स किया है, सर्टिफिकेशन कोर्स किया है। अरे भाई कोर्स का मतलब है क्या, स्कोप है क्या वहाँ पे, नहीं है, मैंने कभी चोरी ही नहीं किया, अरे ये देख ये पूरा चुरा लिया। तो ऑब्वियसली अब आप क्या बोलोगे, हाँ सर एक काम करते हैकिंग करते, क्या करने का है, पूरा दिन घर में बैठने का है, दूसरे का सिस्टम चुराने का है और उसका पैसा ले लेने का, तो सबसे अच्छा है ना यार, फिर जाने दो ना, ट्रेन का धक्का ही नहीं खाने का अपने को, सबसे अच्छा जॉब है। हाँ पकड़े गए तो कुटाई होगी वो अलग बात है, आपने उसकी बात नहीं ली, आपने बोला तो स्कोप है ही नहीं सर, पहले ये बताओ, ठीक है। अभी आप है ना यार, वो स्मार्टली बिहेव करते, बोलते सर स्कोप भी होना चाहिए और आपको फंसना भी नहीं चाहिए, ऐसा तो नहीं होगा, समझ में आ गया। देखो सिंपल सी बात है यार, 5 करोड़ रुपया घर बैठे कमाओगे, पकड़ेगी तो कुटाई तो होनी होनी है, वो 1 करोड़ में नहीं पड़ेगी। तो स्कोप इज एवरीवेयर, आपको लगता है मैं सबसे अच्छा चोर हूँ, स्कोप है, ठीक है। आपको लगता है कि मैं एमबीए करके अच्छा कर सकता हूँ, स्कोप है, ठीक है। आप बोलोगे कि मैं एमबीबीएस है, स्कोप है कि नहीं, हाँ एमबीबीएस में भी स्कोप है, हालांकि आप कर नहीं सकते हो, कैसे स्कोप है, किडनी ले लो चुराओ बेचो हो गया स्कोप, समझ में आ गया। मतलब बेचारे ने मेडिकल में जितना अपने लाइफ में खर्चा किया था 8 साल में, 2 करोड़ 3 करोड़ एक ही बार में 4-5 किडनी बेच के कमा लिया हुआ है, 8 साल एमबीबीएस का खर्चा पूरा एक साथ में आ गया, सिंपल स्कोप। अब एमबीबीएस के पढ़ाई के टाइम पे ऐसे कोई बुक खोल के बताया हुआ है क्या कि देखो ये किडनी है ना तुमको बेचने का है, कितने में बेचने का मालूम है, बोली इधर से चालू होगी, ऐसा कभी बताया हुआ है, कोर्स में नहीं बताया हुआ, कोर्स में बताया भाई किडनी क्या ऑपरेशन करता, मतलब किडनी क्या फंक्शन करता है, ये सब चीज आपको बताया है, बेचने वाला काम नहीं बताया। हाँ बेचने का क्या है, स्कोप आपके हाथ में। अच्छा ब्लड डोनेशन ले लो, हाँ ब्लड डोनेशन सबको दे देंगे, नहीं उसको बेचने का है, ठीक है, वो तो बुक में बताया नहीं, वो आपके हाथ में, आई गेटिंग, ठीक है। तो स्कोप इज एवरीवेयर, बट द थिंग इज यू हैव टू चूज योर एबिलिटी। सो आज का जो अपना डिस्कशन था, इट वॉज फॉर आईपी मैप अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है, और क्लैट, आप इसके ऊपर थोड़ा फोकस करो, बिकॉज दिस आर दी अपकमिंग कोर्सेज, और 5 ईयर्स के बाद आपका एक करियर बन जाएगा। सो